A very good morning to all of you guys. Welcome back once again to the session of PIB 24/7. In this session, I will bring to you some more important news from the PIB section and the questions based on it. And I am Manish Mishra. So let's start with the session. But before we begin, do subscribe to our channel and press the bell icon. Also, you can join our Telegram group for daily quizzes. So guys, these are the topics that we are going to discuss today. So let's have a look at the topics first. So there are three most important topics that we are going to discuss today. Number one is the doorstep banking services by the public sector banks that has been launched by the Union Finance Minister. Number two, EASE 2.0 banking reforms award. EASE stands for Enhanced Access for Service Excellence. And number three, ARISE, ANIC initiative by the Atal Innovation Mission from the Niti Aayog. Okay, so these are the three topics that we are going to discuss today. And this is the question number one. Question number one and two, guys, is about the doorstep banking services of the public sector banks. So let us first discuss about the news. So recently, Union Finance Minister inaugurated the doorstep banking services for the public sector banks. And it has been done to provide convenience of banking services to the customers at their doorstep. Because guys, aajkal kya hai ki coronavirus ki wajah se bankon mein zyada bheed ho rahi hai. To us bheed ko rok kam karne ke liye, हम इस तरीके की जो सर्विसेज है डोरस्टेप बैंकिंग सर्विसेज इसको लॉन्च किया गया है. एंड ऑल्सो इट विल ऑल्सो हेल्प द सीनियर सिटीजन्स, द दिव्यांगजन्स, द पर्सन्स लिविंग इन द रिमोट एरियाज जिनके पास बैंकिंग फैसिलिटी प्रॉपर अवेलेबल नहीं है. सो दिस फैसिलिटी, दिस सर्विसेज विल बी वेरी हेल्पफुल फॉर अ ग्रेटर सेक्शन ऑफ द सोसाइटी. एक बड़े सेक्शन के लिए ये काफी ज्यादा हेल्पफुल होगा. ओके, एंड दीज आर द key features of this doorstep banking services. So number one is that 12 frequent transactions isme available karai jayenge. Alag alag tarike ki 12 transactions hongi. That 12 transaction you should not remember, wo aapko yaad rakhne ki zarurat nahi hai. Ability to lodge and track request from the comfort zone of the home. Aap ghar pe baithe baithe apni request jo hai wo kar sakte hain to the banking to the bank, and then jo bank hai wo apna correspondent bhejenge to you, and जो भी ट्रांजैक्शन होगी वो कंप्लीट हो जाएगी. ओके, देयर विल बी वन पॉइंट ऑफ एक्सेस अक्रॉस ऑल द पब्लिक सेक्टर बैंक्स एंड 3 आवर्स टाइम बाउंड डिलीवरी. 3 घंटे की टाइम बाउंड डिलीवरी है. 3 घंटे के अंदर जो भी सर्विसेज है वो डिलीवर कर दी जाएगी. सो दीज आर सम मोर द इंपॉर्टेंट फीचर्स ऑफ दिस डोरस्टेप बैंकिंग. एंड दीज आर द टारगेट कस्टमर्स गाइज. सो हु विल बी द टारगेट कस्टमर्स इन दिस? सीनियर सिटीजन्स, डिफेंस पर्सनल, सीआरपीएफ विडोज, दिव्यांगजन, स्टूडेंट, सैलरीड इंप्लॉयज, कॉर्पोरेट क्लाइंट्स एंड रिटेल ट्रेडर्स एंड स्ट्रीट वेंडर्स. सो ये टारगेट कस्टमर्स हैं, बट ऐसा नहीं है कि ये केवल टारगेट कस्टमर्स के लिए ही अवेलेबल होगा. ये किसी भी पर्सन के लिए अवेलेबल है. टू ऑल द सिटीजन्स ऑफ इंडिया, सबके लिए अवेलेबल होगा. बट दीज आर द टारगेट कस्टमर्स बिकॉज ये सभी वो हैं जिनके पास समय की या पैसे की या किसी भी तरीके की कमी है कि वो बैंक तक नहीं पहुंच सकते. ओके, so these are the target customers and this is the process that will be followed under this doorstep banking. So this is a customer. She can file the request of doorstep banking through a mobile app, through customer care or through the web portal. In teenon mein se koi bhi options liya ja sakte hain. And there will be a 5 easy step to launch the check pickup request. Maan lo ki usko check dena hai apna, so check pickup request ke liye 5 easy step honge. उसके बाद ये नोटिफिकेशन किसके पास जाएगा? बैंक के पास जाएगा थ्रू दिस ऐप और थ्रू दिस कस्टमर केयर और थ्रू दिस वेब पोर्टल. देन बैंक विल नोटिफाई टू द सर्विस एजेंट. ओके, बैंक विल नोटिफाई टू द सर्विस एजेंट एंड द सर्विस इज कंप्लीटेड बाय द सर्विस एजेंट. ही पिक्ड अप द चेक फ्रॉम द होम ऑफ दिस कस्टमर. सो दिस विल बी द सिंपल प्रोसेस दैट विल बी फॉलोड इन दिस डोरस्टेप बैंकिंग सर्विसेज. ऑलराइट, आई होप आपको ये क्लियर है. And these are some other key points, guys. So first of all, it has been inaugurated as the part of EASE reforms, Enhanced Access and Service Excellence. The service will be provided through the universal touch points of either the call center, the web portal or the mobile app. जो कि मैंने आपको बताया था, या तो call center के through या web portal या फिर mobile app, इन तीनों के through request जो है वो file की जा सकती है. The services shall be rendered by the doorstep banking agent. You should remember this and don't confuse it with the banking correspondents. वो अलग term है. And here there are doorstep banking agents. Okay, these agents will be deployed by the selected service providers at 100 centers across the country. 100 centers across the country में पूरे हमारे देश में 100 centers होंगे जिसमें ये doorstep banking agents को deploy किया जाएगा.
एंड दे विल प्रोवाइड द डोरस्टेप बैंकिंग सर्विसेज टू द कस्टमर्स राइट। एंड अभी के लिए केवल नॉन फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड कराई जाएगी बट द फाइनेंशियल सर्विसेज विल बी स्टार्ट फ्रॉम द मंथ ऑफ अक्टूबर 2020। अभी एक महीने केवल नॉन फाइनेंशियल सर्विसेज चलाई जाएंगी। एंड नॉन फाइनेंशियल सर्विसेज में क्या क्या आते हैं, लाइक फॉर एग्जाम्पल पिकअप ऑफ नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट, चेक, डिमांड ड्राफ्ट, पे ऑर्डर, इस तरीके के जो नॉन फाइनेंशियल सर्विसेज है जहां पे पैसों का लेन देन नहीं हो रहा उनको शुरू किया जाएगा फॉर दिस मंथ एंड फ्रॉम द नेक्स्ट मंथ दैट इज फ्रॉम द अक्टूबर 2020 ऑल द फाइनेंशियल सर्विसेज विल बी लॉन्च। ओके, एंड ये इससे पहले ये पहली बार नहीं है गाइज दैट डोरस्टेप बैंकिंग सर्विसेज इज लॉन्च। काफी सारे बैंक है जो कि ऑलरेडी डोरस्टेप बैंकिंग सर्विसेज चला रहे हैं, लाइक वी हैव आईसीआईसीआई बैंक चला रहा है, इनफैक्ट स्टेट बैंक ऑफ इंडिया भी डोरस्टेप बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड कराता है। सो नाउ अब इसके बाद ये होगा कि जितने भी पब्लिक सेक्टर बैंक्स होंगे वो सभी डोरस्टेप बैंकिंग को अलाउ कर देंगे, डोरस्टेप बैंकिंग की सर्विसेज को प्रोवाइड कराएंगे। एंड व्हाट इज द नीड ऑफ दिस स्टेप, सो फर्स्ट ऑफ ऑल बहुत सारे ऐसे माइग्रेंट वर्कर्स हैं, सीनियर सिटीजंस हैं, पेंशनर्स हैं जो कि अनेबल हैं कैश निकालने के लिए ड्यू टू सम काइंड ऑफ लॉजिस्टिक इशू। सो देर आर माइग्रेंट वर्कर्स, देर आर सीनियर सिटीजंस, देर आर दिव्यांगजंस विच आर अनेबल टू गो टू द बैंक्स ड्यू टू सम इशू, ड्यू टू एनी काइंड ऑफ इशू। सो for them this service is very much important. Many people cannot avail technology supported services due to lack of awareness. Ab like for example ek kuch banks ki apni apps hoti hain jiske through banking ki ja sakti hain, but some people are not such aware that they can use the app, they can use the technology. So for them, for the people like them, it is required the doorstep banking services. In the wake of pandemic it became necessary to provide these services because हमें बचना है ज्यादा से ज्यादा ओवर क्राउड और ज्यादा से ज्यादा क्राउड जमा करने से। सो टू अवॉइड द ओवर क्राउडिंग ऑफ द बैंक्स दिस सर्विसेज इज रिक्वायर्ड। एंड ऑल्सो सम रिमोट प्लेसेस देर आर देयर इन द कंट्री विच आर स्टिल अवे फ्रॉम द रीच ऑफ द बैंक्स, अभी भी वो बैंक्स की रीच से दूर है। सो ऐसे रिमोट प्लेसेज में जो हमारे एजेंट्स हैं वो जाके बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड करा सकते हैं एट द डोरस्टेप ऑफ द कस्टमर। ओके, एंड दिस वॉज अबाउट दिस न्यूज गाइज, नाउ लेट्स मूव ऑन टू द क्वेश्चन नंबर 1 and 2। एंड आई होप गाइज अगर आपको कोई डाउट्स हो तो प्लीज आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा। नाउ क्वेश्चन नंबर 1, सो दिस सर्विस हैज बीन लॉन्च्ड बाय द फाइनेंस मिनिस्टर टू प्रोवाइड कन्वीनियंस ऑफ बैंकिंग सर्विसेज टू द कस्टमर्स विद रिस्पेक्ट टू द न्यूली लॉन्च्ड डोरस्टेप बैंकिंग, आइडेंटिफाई द करेक्ट स्टेटमेंट। सो वी हैव टू आइडेंटिफाई द करेक्ट स्टेटमेंट विद रिस्पेक्ट टू द डोरस्टेप बैंकिंग। एंड आई होप आपको विजिबल है, देयर विल बी 2 hours टाइम बाउंड डिलीवरी ऑफ सर्विसेज, 2 घंटे की टाइम बाउंड डिलीवरी होगी। नो, द डिलीवरी विल बी, जो डिलीवरी होगी वो 3 घंटे के अंदर टाइम बाउंड की जाएगी। सो ऑप्शन जो स्टेटमेंट नंबर 1 है दैट इज इनकरेक्ट। स्टूडेंट्स आर अमंग द टारगेट कस्टमर्स, यस स्टूडेंट्स जो है वो टारगेट कस्टमर्स में भी हैं और उसके अलावा भी कई टारगेट कस्टमर्स हैं। द सर्विसेज शैल बी रेंडर्ड बाय द बैंकिंग कॉरेस्पॉन्डेंट्स, नो द बैंकिंग कॉरेस्पॉन्डिंग टर्म्स इज नॉट यूज्ड हियर। सो जो हमारा स्टेटमेंट 3 है दैट इज ऑल्सो इनकरेक्ट। सो देयरफॉर वी हैव ओनली 1 करेक्ट स्टेटमेंट, देयरफॉर द करेक्ट आंसर विल बी व्हाट गाइस, ऑप्शन सी, ओनली 2। ओके, एंड नाउ क्वेश्चन नंबर 2 which says the services shall be rendered by the doorstep banking agents deployed by the selected service providers at how many centers across the country, kitne centers mein in doorstep banking agents ko deploy kiya jayega। so they will be deployed in 100 centers across the country, so option b 100 will be the correct answer। and now guys let's move on to the next news which is about the ease 2.0 banking reform awards। so recently again जब ये डोरस्टेप बैंकिंग सर्विसेज लॉन्च हुई थी, सो एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम ये ईज 2.0 बैंकिंग रिफॉर्म्स इंडेक्स के जो प्राइसेस है वो दिए गए थे बाय द यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर। एंड गाइस रिमेंबर दिस, ये ईज जो है एनहांस्ड एक्सेस एंड सर्विस एक्सीलेंस, इट वाज लॉन्च्ड इन द ईयर 2018 में ये लॉन्च हुआ था आफ्टर पीएसबी मंथन, एक पीएसबी मंथन करके एक मीटिंग हुई थी, एक कमेटी थी, उनके रिकमेंडेशन के बाद इन द ईयर 2018 इट वॉज लॉन्च। And it was launched for improving the conditions of the bank, जो हमारे बैंक के MTA बढ़ते जा रहे थे उन कंडीशन को इम्प्रूव करने के लिए on the recommendation of PSB Manthan, this ease reforms were launched in the year 2018 and now ease 3.0 को भी launch कर दिया गया है in the year 2020, but ये जो है ease 2.0 banking reform awards है, जो पिछले साल ease 2.0 था ये उसके awards है, कौन कौन से banks ने ईस्ट 2.0 इंडेक्स में अच्छा परफॉर्म किया। एंड नाउ ईस्ट 3.0 लॉन्च कर दिया गया है फॉर दिस ईयर 2020। ओके, सो आई होप देयर इज नो कंफ्यूजन। सो यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर प्रेजेंटेड द ईस्ट 2.0 बैंकिंग रिफॉर्म्स अवार्ड टू द बेस्ट परफॉर्मिंग बैंक्स इन द 3 कैटेगरीज, 3 कैटेगरीज में अवार्ड दिया जाता है। नंबर 1
द वर्ड्स आर गिवन थीम वाइज, नंबर टू द टॉप इंप्रूवर्स एंड नंबर थ्री द टॉप परफॉर्मर्स। तीन कैटेगरीज में दिया जाता है, एक कैटेगरी होती है थीम वाइज अलग अलग तरीके की। देर आर सिक्स थीम्स इन दिस अवार्ड। टॉप इंप्रूवर्स को दिया जाता है लास्ट ईयर के कंपैरिजन में कौन किसने अच्छी इंप्रूवमेंट दिखाई, एंड टॉप परफॉर्मेंस ओवरऑल परफॉर्मेंस। ओके, एंड दीज आर द सिक्स थीम्स जो कि मैंने आपको बताया था। जो थीम वाइज अवार्ड होते हैं उसमें ये छह थीम्स होते हैं, कौन कौन सी, रिस्पॉन्सिबल बैंकिंग, कस्टमर रिस्पॉन्सिवनेस, क्रेडिट ऑफटेक, उद्यमी मित्रा फॉर एमएसएमईज, डीपनिंग एफआई एंड डिजिटलाइजेशन, एंड गवर्नेंस एंड एचआर। इन सभी थीम्स के बारे में डिटेल में पढ़ने की आपको कोई जरूरत नहीं है, जस्ट रिमेंबर देयर आर सिक्स थीम्स जिसके बेस पे अवार्ड दिया जाता है इन द ईज। ओके, एंड नाउ लेट्स टॉक अबाउट द विनर्स। सो द टॉप थ्री बेस्ट परफॉर्मर्स आर, नंबर वन रैंक पे था बैंक ऑफ बड़ौदा, नंबर टू स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, एंड नंबर थ्री ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स। नाउ गाइज राइट डाउन इन कमेंट्स, एक क्वेश्चन है कि ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स को कौन से बैंक के साथ मर्ज किया गया था रिसेंटली, इन द रिसेंट मर्जर, जब रिसेंट मर्जर हुआ तो ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स को कौन से बैंक के साथ मर्ज किया गया, राइट डाउन इन द कमेंट्स। एंड दीज आर द टॉप थ्री इंप्रूवर्स, नंबर वन इट इज बैंक ऑफ महाराष्ट्र, नंबर टू सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, एंड नंबर थ्री कॉर्पोरेशन बैंक। सो दीज आर द टॉप थ्री बेस्ट परफॉर्मर्स। नंबर वन बैंक ऑफ बड़ौदा, बैंक ऑफ बड़ौदा इज द थर्ड लार्जेस्ट बैंक इन द टर्म्स ऑफ मार्केट कैपिटलाइजेशन, एंड नंबर टू पे इट इज स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, नंबर थ्री ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स, एंड दीज आर द टॉप थ्री इंप्रूवर्स। ओके, आपको बस ये दोनों याद रखने, थीम वाइज अवार्ड्स आपको याद करने की कोई जरूरत नहीं है, बिकॉज देर आर सिक्स थीम्स, सिक्स डिफरेंट अवार्ड्स, एंड उन सभी के अंदर टॉप थ्री, तो देर विल बी 18 विनर्स। सो इतना सब कुछ आपको याद रखने की कोई जरूरत नहीं है, जस्ट रिमेंबर टॉप इंप्रूवर्स एंड द बेस्ट परफॉर्मेंस ओवरऑल। ओके, एंड नाउ इफ यू टॉक अबाउट दिस एनहांस्ड एक्सेस एंड सर्विस एक्सीलेंस इज, सो आफ्टर द रिकमेंडेशन ऑफ पीएसबी मंथन, एज आई टोल्ड यू दिस वाज लॉन्च्ड इन द 2018, एंड इन द ईज 1.0 इंस्टीट्यूशनलाइजिंग क्लीन एंड स्मार्ट बैंकिंग इन पीएसबी थ्रू अ बोर्ड अप्रूव्ड स्ट्रेटजी वाज डन। जो ईज 1.0 था उसका फोकस किस पे था, इंस्टीट्यूशनलाइजिंग क्लीन एंड स्मार्ट बैंकिंग इन पब्लिक सेक्टर बैंक थ्रू अ बोर्ड अप्रूव्ड स्ट्रेटजी। ईज 2 के अंदर लिक्विडिटी को पुश करना था, क्योंकि आपने सुना होगा कि पिछले साल काफी सारे बैंक जो है उनका एनपीए बहुत ज्यादा बढ़ चुका था। सो जो ईज 2.0 का मेन मोटिव था, दैट वॉज टू पुश लिक्विडिटी इन द पब्लिक सेक्टर बैंक्स, अदर देन दिस रिकॉन्स्टिट्यूटिंग द मैनेजमेंट कमेटी एंड द पॉसिबल मर्जर्स जो कि किए भी गए लास्ट ईयर। ओके, एंड ईज 3.0 है जो लॉन्च किया गया है दिस ईयर इन द ईयर 2020, इट विल प्रोवाइड स्मार्ट एंड टेक इनेबल्ड पब्लिक सेक्टर बैंकिंग टू द एस्पायरिंग इंडिया। ईज 3.0 का मोटिव ये है कि जो टेक इनेबल्ड है, जो ऐसे बैंक्स हमें इंडिया को देने हैं जो कि टेक एनेबल्ड हो, स्मार्ट बैंक्स हो, ओके, विच इज द नीड ऑफ द आवर इन द एस्पायरिंग इंडिया। ओके, एंड नाउ लेट्स मूव ऑन टू गाइस क्वेश्चन नंबर 3 and 4। सो व्हाट इज द क्वेश्चन नंबर 3, हाउ मेनी कैटेगरीज, इन हाउ मेनी कैटेगरीज द ईस्ट 2.0 बैंकिंग रिफॉर्म्स अवार्ड्स वर गिवन, कितनी कैटेगरीज में दिया जाता है। सो दीज अवार्ड्स आर गिवन इन द थ्री कैटेगरीज, थीम वाइज टॉप परफॉर्मर्स एंड टॉप इंप्रूवर्स। ओके, एंड क्वेश्चन नंबर 4, विच बैंक हैज रैंक नंबर वन इन द बेस्ट परफॉर्मिंग बैंक एंड बेस्ट इंप्रूविंग बैंक कैटेगरीज रिस्पेक्टिवली। सो इन द बेस्ट परफॉर्मिंग बैंक नंबर वन इज बैंक ऑफ बड़ौदा, वाइल इन द बेस्ट इंप्रूवर्स द नंबर वन इज बैंक ऑफ महाराष्ट्र। सो देयरफॉर द करेक्ट आंसर इज व्हाट गाइस, ऑप्शन ए बैंक ऑफ बड़ौदा एंड बैंक ऑफ महाराष्ट्र। ऑलराइट, एंड गाइस लास्ट में क्विज भी है, सो डू वॉच द कंप्लीट सेशन, बिकॉज सिंस टुडे इज फ्राइडे, 5 क्वेश्चन लास्ट में आपके लिए क्विज की तरह पे भी है। So question number 5 is about the implementation of Arise ANIC initiative that was launched by Atal Innovation Mission. So let us first discuss the news. So what is the news here? Recently, Atal Innovation Mission, which is a flagship program of Niti Aayog, has launched this Arise ANIC initiative. And it has been launched to encourage applied research and innovation in Indian MSMEs and the startups. Okay. Basically, iska jo aim hai, wo kya hai? Research and innovation ko badhana in the इंडियन MSMEs एंड द स्टार्टअप्स। और गाइज इस तरीके के बहुत सारे स्कीम्स एंड प्रोग्राम्स एंड इनिशिएटिव लॉन्च किए जा रहे हैं बाय द गवर्नमेंट, बाय द वेरियस अदर ऑर्गेनाइजेशंस फॉर प्रमोटिंग इनोवेशन, फॉर प्रमोटिंग रिसर्च एंड डेवलपमेंट। सो आपको ये सभी याद करने पड़ेंगे, एंड आपको कंफ्यूज भी नहीं होना इन सभी में। राइट, सो दिस इज अगेन फॉर एनकरेजिंग द अप्लाइड रिसर्च एंड इनोवेशन इन द इंडियन MSMEs एंड द स्टार्टअप्स। राइट, एंड इम्प्लीमेंटेशन के लिए इसके ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसके इम्प्लीमेंटेशन में कौन कौन हेल्प करेगा। सो देर विल बी
दिस प्रोग्राम विल बी ड्रिवन बाय इसरो, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर, मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स एंड ऑल्सो द एसोसिएटेड इंडस्ट्रीज, जो कि इंडियन एमएसएमईज या स्टार्टअप से एसोसिएटेड है, जो कि किसी भी तरीके से रिसर्च और इनोवेशन को बढ़ावा दे सकते हैं इन द इंडियन एमएसएमईज एंड द स्टार्टअप्स। सो ये सभी मिलकर इस प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करेंगे। सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। चार मिनिस्ट्रीज है इसमें, एक इसरो है, इसरो चेयरपर्सन इज मिस्टर के सिवन। ओके, एंड नाउ लेट्स मूव ऑन टू द अनदर की पॉइंट्स। कुछ की पॉइंट्स भी हैं इसमें, लाइक फॉर एग्जांपल, दिस प्रोग्राम विल सपोर्ट टेक्नोप्रेन्योर्स हु डिजर्व टू बी सपोर्टेड। ऐसे टेक्नोप्रेन्योर्स जिनको सपोर्ट की जरूरत है, जिनका काम काफी अच्छा है, जिनके अंदर पोटेंशियल है दैट दे कैन कॉन्ट्रीब्यूट टूवर्ड द डिजिटली ग्रोइंग इंडिया, ऐसे सभी टेक्नोप्रेन्योर्स को सपोर्ट किया जाएगा बाय प्रोवाइडिंग द सपोर्ट ऑफ ₹50 लाख, 50 लाख रुपए का सपोर्ट भी है इसमें, और इसके अलावा टेक्निकल सपोर्ट भी प्रोवाइड कराया जाएगा बिकॉज इन दिस प्रोजेक्ट इसरो इज ऑल्सो इन्वॉल्व, राइट। एंड अराइज की बात करें तो अराइज स्टैंड फॉर अटल रिसर्च एंड इनोवेशन फॉर स्मॉल इंटरप्राइजेस। इट इज वन ऑफ द इनिशिएटिव्स ऑफ अटल इनोवेशन मिशन। अटल इनोवेशन मिशन के बहुत सारे इनिशिएटिव में से एक ये भी है, लाइक अराइज के अलावा और भी कई मिशन है, लाइक अटल टिंकरिंग लैब्स, अटल इंक्यूबेटर। सो दीज आर सम इनिशिएटिव्स ऑफ अटल इनोवेशन मिशन। सो अराइज इज वन ऑफ द इनिशिएटिव एंड इट एम्स टू प्रमोट रिसर्च, इनोवेशन एंड कॉम्पिटिटिवनेस ऑफ इंडियन स्टार्टअप्स एंड द स्मॉल एंटरप्राइजेस। ओके, एंड इसके अलावा अटल इनोवेशन मिशन ने अभी रिसेंटली लॉन्च किया था एक प्रोग्राम जिसका नाम था एम आईक्रेस्ट। आई होप आपको ये याद है। एम आईक्रेस्ट प्रोग्राम वॉज लॉन्च बाय अटल इनोवेशन मिशन विच वॉज इंक्यूबेटर्स कैपेबिलिटी एनहेंसमेंट प्रोग्राम। एंड इसके अलावा एक और प्रोग्राम था ATL ऐप डेवलपमेंट मॉड्यूल, ATL ऐप डेवलपमेंट मॉड्यूल। ओके, सो ये भी इनोवेशन के लिए ही था। सो दीज आर सम इनिशिएटिव दैट वॉज लॉन्च रिसेंटली बाय द अटल इनोवेशन मिशन। एंड नाउ लेट्स मूव ऑन टू द क्वेश्चन नंबर 5। सो व्हाट इज द क्वेश्चन? क्वेश्चन इज विच ऑफ द मिनिस्ट्रीज इज नॉट अ पार्ट ऑफ द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ दिस इनिशिएटिव। सो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस इज देयर, फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री इज देयर, हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर इज देयर, हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर इज देयर, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज इज नॉट देयर। सो देयरफॉर गाइस द करेक्ट आंसर इज व्हाट? ऑप्शन ई, द मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज। ओके, एंड नाउ गाइस लेट्स मूव ऑन टू द क्विज फॉर द डे, क्योंकि आज फ्राइडे है सो वी हैव क्विज ऑल्सो। लेट्स टॉक अबाउट द क्विज। सो वी हैव 5 क्वेश्चंस विदाउट द ऑप्शंस, कोई ऑप्शंस नहीं होंगे इसमें, आपको इन सभी का आंसर देना है एंड एट द लास्ट आपको अपने मार्क्स जरूर कमेंट करने हैं। सो आई विल फर्स्ट रीड ऑल द क्वेश्चन एंड आफ्टर रीडिंग द क्वेश्चन नंबर 5 आई विल टेल यू द आंसर्स टू ऑल द क्वेश्चंस। सो हाउ मेनी न्यू सर्कल्स ऑफ ASI वर अनाउंस्ड टू बी सेटअप? ASI स्टैंड्स फॉर आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया हियर। क्वेश्चन नंबर 2 इज विच स्टेट टॉप्ड द एक्सपोर्ट प्रिपेयरनेस इंडेक्स रिपोर्ट 2020। क्वेश्चन नंबर 3 इज वेयर वर द 2 टर्शियरी प्रोसेसिंग सेंटर्स launched under Tri-Food project by the Ministry of Tribal Affairs? And question number 4 is which bank has started using the satellite images to assess the credit worthiness of the farmers? And question number 5 is which organization has launched the national strategy for financial education? So guys, these are the 5 questions. I hope aapko ye questions clear hai, and do write down the answers to these questions, and at the last of the session aapko apne marks zarur comment karne hai. So question number 1 is how many new circles of ASI were announced? So initially guys there were 29 circles in the ASI. Now 7 new circles are announced to be set up. So in total there will be how much? 36 ASI circles. And circles ka matlab I have told you that circle ka matlab hota hai administrative office of the Archaeological Survey of India is known as the circle in the context of ASI. Okay. And ASI guys was established in the year 1861. By Alexander Cunningham. Okay, and its headquarter is New Delhi. It is headquartered in New Delhi, and its headquarter is named as what? Dharohar Bhavan. Its headquarter ka naam kya hai? Dharohar Bhavan, which is located in New Delhi. And if you talk about these 7 new circles, these 7 new circles, kahan kahan pe ban rahe hain? So, in one is in Jabalpur. One second. One in Jabalpur. त्रिची, जबलपुर, त्रिची, झांसी, मेरठ, राइट। इसके अलावा वी हैव वन मोर, राजगंज, राजकोट एंड वन मोर इज देयर, 1 2 3 4 5 6। सो वन मोर इज लेफ्ट गाइज, विच इज जबलपुर, त्रिची, झांसी, मेरठ, राजगंज, राजगीर, वन इज हम्पी।
Right. So these are the seven new circles that are announced to be set up in the ASI. Okay. And now question number two, which state topped the Export Preparedness Index report 2020? So you should remember the top five states in this report. So number one, it was Gujarat. Number one, it was Gujarat. Number two, it was Maharashtra. Number two, it was Maharashtra. Number three, Tamil Nadu. Number four, Rajasthan. And number five, Odisha. So these were the five toppers in the Export Preparedness Index report 2020. And question number three, where were the two tertiary processing centers launched under this project? So these two tertiary processing centers were launched at Chhattisgarh and Maharashtra. So the correct answer is what, guys? Chhattisgarh and Maharashtra. Question number four, which bank has started using the satellite images to assess the creditworthiness? So the bank is ICICI Bank, which is one of the DSIB banks in India, and it is headed by Sandeep Bakshi. Sandeep Bakshi is the managing director of ICICI Bank. And question number five is, which organization has launched the National Strategy for Financial Education? So recently, guys, this was launched by RBI for 5 years, from starting from 2020 to 2025. So RBI is the correct answer. RBI is headquartered in Mumbai. The governor is Shaktikant Das, and there can be maximum four governors in RBI. Currently, there are three, who are MD Patra, next MK Jain, and number three, BP Kanungo. So these are the three deputy governors in the RBI currently. Okay. And guys, I hope aapko ye session clear hai, and that's it for the quiz. Do write your marks in the comment section. Thank you so much for watching. Milte hain kal ke session mein. Goodbye, take care, and God bless.